देखिए दोस्तों, लॉक कैसा खुलता है। अभी राइट साइड घुमाएंगे, फटाक से खुल गया। देखिए चेन 2 भाग हो चुका है। अब इसको जॉइंट करेंगे। राइट साइड घुमाए थे, अभी लेफ्ट साइड घुमाएंगे। देखिए और प्लास में थोड़ा सा हल्का सा टच कर देंगे, उसको लॉक अच्छा से बैठे। राइट साइड घुमाए थे, अभी लेफ्ट साइड घुमाएंगे एक ही बार में। देखिए दोस्तों, फटाक से हो गया।